नमस्कार दोस्तों। आज हम आपको एक प्यारी सी कहानी सुनाएंगे जिसमें एक सफेद बिल्ली, माग्नी और एक भूरी खरगोश टोपू की रोमांचक यात्रा के बारे में है। एक सुबह जब सूरज की किरणें जंगल में बिखर रही थीं, माग्नी और टोपू अपने गांव से यात्रा की शुरुआत कर रहे थे। दोनों बहुत उत्साहित थे और उनके चेहरे पर मुस्कान थी। तभी दोनों ने एक पुरानी पेड़ के नीचे हल्की सी रोशनी देखी और जब वे पास गए तो उन्होंने एक जादुई मोती देखा। वे दोनों मोती को ध्यान से देखने लगे। तभी गुफा से एक गहरी आवाज गूंजने लगी, तुमने मेरा मोती ले लिया। दोनों चौंक गए। गुफा से एक जादूगरनी की छाया उभरी और उसने कहा, अगर तुम मोती को वापस करोगे तो मैं तुम्हें एक इनाम दूंगी। बिना देर किए माग्नी ने मोती को वापस रख दिया। जादूगरनी ने मुस्कुराते हुए कहा, तुम दोनों ने सही किया, इसलिए मैं तुम्हें दो जादुई तोहफे देती हूं। इसके बाद माग्नी और टोपू खुशी खुशी जादूगरनी का धन्यवाद करते हुए घर लौटने लगे। सूरज की हल्की किरणें उनके सफेद और भूरा फर पर चमक रही थीं। जैसे ही वे गांव पहुंचे, वे महसूस कर रहे थे कि उनका सफर बहुत खास था। और इस तरह दोनों ने एक नई सीख ली कि ईमानदारी और साहस से हम किसी भी मुश्किल को पार कर सकते हैं। अगर आपको हमारी कहानी पसंद आई हो तो कृपया लाइक और सब्सक्राइब करना न भूलें, ताकि हम और भी ऐसी शानदार कहानियां आपके लिए ला सकें। नमस्कार दोस्तों। आज हम आपको एक प्यारी सी कहानी सुनाएंगे जिसमें एक सफेद बिल्ली, माग्नी और एक भूरी खरगोश टोपू की रोमांचक यात्रा के बारे में है। एक सुबह जब सूरज की किरणें जंगल में बिखर रही थीं, माग्नी और टोपू अपने गांव से यात्रा की शुरुआत कर रहे थे। दोनों बहुत उत्साहित थे और उनके चेहरे पर मुस्कान थी। तभी दोनों ने एक पुरानी पेड़ के नीचे हल्की सी रोशनी देखी और जब वे पास गए तो उन्होंने एक जादुई मोती देखा। वे दोनों मोती को ध्यान से देखने लगे। तभी गुफा से एक गहरी आवाज गूंजने लगी, तुमने मेरा मोती ले लिया। दोनों चौंक गए। गुफा से एक जादूगरनी की छाया उभरी और उसने कहा, अगर तुम मोती को वापस करोगे तो मैं तुम्हें एक इनाम दूंगी। बिना देर किए माग्नी ने मोती को वापस रख दिया। जादूगरनी ने मुस्कुराते हुए कहा, तुम दोनों ने सही किया, इसलिए मैं तुम्हें दो जादुई तोहफे देती हूं। इसके बाद माग्नी और टोपू खुशी खुशी जादूगरनी का धन्यवाद करते हुए घर लौटने लगे। सूरज की हल्की किरणें उनके सफेद और भूरा फर पर चमक रही थीं। जैसे ही वे गांव पहुंचे, वे महसूस कर रहे थे कि उनका सफर बहुत खास था। और इस तरह दोनों ने एक नई सीख ली कि ईमानदारी और साहस से हम किसी भी मुश्किल को पार कर सकते हैं। अगर आपको हमारी कहानी पसंद आई हो